नाम क्या है बेटा आपका? मेरा मियाज। मियाज, तो कैसा लग रहा है आपको केबल कार में बैठ के? अच्छा अच्छा लग रहा है। हाँ। कहाँ से आए हो? मुंबई। मुंबई से? हाँ। शाबाश, तो गुलमर्ग कितनी खूबसूरत लगी आपको? हाँ। बहुत। बोलो, आज मेरा हैप्पी बर्थडे है। आपका बर्थडे? हैप्पी बर्थडे टू यू। थैंक यू। बोलो। बंद करो, तो खुद हो जाएगा। تہٕ کیٛاہ زٲنِتھ چھُو تُہۍ یہِ یوٗتاہ سختی، خاص کر ماینَس ٹیمپریچرَس منٛز ییٚتہِ نَس راتَس روزُن، کیٛاہ زٲنِتھ چھُو تُہۍ یہِ سٲرٕے سختی برداشت کران؟ سَر، فٔسٹ آف آل چھِ أسۍ کَمہِ موٗجوٗب کران کہِ اَکھ گژھِ اَسہِ گیسٹَن خٲطرٕ گژھِ سہوٗلیات روزُن ییٚتٮ۪ن ایویلیبٕل سَر، ییٚتہِ خٲطرٕ وۄنۍ گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ سَفر پیوٚو ییٚتہِ کَرُن، وۄنۍ چھِ تَتہِ پٮ۪ٹھ یِوان یور یِوان کُنہِ بروسَس پٮ۪ٹھ سَر، ییٚتہِ خٲطرٕ چھِ پٮ۪وان اَسہِ تھاوُن سَر ییٚتہِ واریاہ کینٛہہ فیسَلٹیٖز ایویلیبٕل، اَمہِ موٗجوٗب چھِ أسۍ یوٗتاہ سَفر حظ کران سَر۔ تۄہہِ کیٛاہ باسان یُس گُلمرگہِ ہٕنٛز خوٗبصوٗرتی چھُ، یَتھ منٛز چھا، خاص کر أسۍ اگر ایم ڈی کیبٕل کار کَرو یا سی ای او گُلمرگ ڈیولپمنٹ ایتھارٹی، یِہُنٛد کیُتھ رول روٗد یَتھ منٛز؟ یِہُنٛد روٗد واریاہ اَصٕل، بہتریٖن رول اوس یِہُنٛد یَتھ، تَمے موٗجوٗب سَر یور زیادٕ ٹوٗرِسٹ پرٛیفَر حظ کَران گُلمرگ یُن حظ۔ تہٕ اَکُے چھُنہٕ کینٛہہ سَر، یہِ حظ چھِ ییٚتہِ چھِ کَران کٲم حظ، ییٚتہِ چھُ دۄیہِ اَکھ گیسٹ اَکہِ لَٹہِ، سُہ چھُ دَپان بہٕ کَرٕ یِم بیٚیہِ حظ سَر، وارٕ وار یِنٕچ کوٗشِش کَران سَر۔ اَتھ منٛز چھُ سَر پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہُنٛد اَکھ واریاہ، تہٕ ساحل صٲبَس چھِ اَسہِ یَتھ پٮ۪ٹھ حظ، جی ایم چھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ، تٔمۍ سُنٛد چھُ واریاہ اَصٕل رول حظ سَر یَتھ منٛز، سی او گُلمرگ چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ حظ سَر، تِہُنٛد تہِ چھُ واریاہ اَصٕل رول، یا ٹوٗرِزٕم ڈِپاٹمٮ۪نٛٹ چھُ اَسہِ یا پَتہٕ ییٚتہِ یا یِوان چھِ مُنسپٕلٹی ڈِپاٹمٮ۪نٛٹ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ڈِپاٹمٮ۪نٛٹ چھِ ییٚتہِ واریاہ پَنٕنۍ رٮ۪سپانسِبِلٹی پوٗرٕ کَران سَر۔ بیٹا، کیٛاہ نام ہے آپ کا؟ موکش۔ کہاں سے آئے ہو؟ ممبئی سے۔ تو کیسا لگا آپ کو گلمرگ میں آ کے؟ سر آپ اپنا نام بتائیے، کہاں سے آئے ہو؟ گڈ مارننگ، میرا نام منوج ہے اور میں ممبئی سے آیا ہوں۔ ممبئی سے؟ تو بہت اچھا، جس نے بھی کہا تھا کہ دنیا میں جنت ہے تو یہی ہے، اس نے ایک دم صحیح کہا تھا۔ تو کیبل کار میں آج جس وقت آپ بیٹھے ہو، کیسا لگا آپ کو یہاں کے مینجمنٹ کے بارے میں؟ بہت اچھا لگا، یہاں کا جو مینجمنٹ ہے اس نے ہر چیز کو بہت ہی ویل مینیج کیا ہے۔ اور کوئی خاص میسج آپ کی طرف سے؟ میں تو کہوں گا کہ ہر آدمی کو اپنی لائف میں ایک بار ضرور آنا چاہیے یہاں پہ، اور وہ دیکھ لے جنت جانے سے پہلے کہ مطلب جنت ہوتی کیسے۔ تھینک یو سر، تھینک یو جی۔ میم آپ کا نام؟ ہیلو ایوری ون، مائی نیم از رنکی تیواری۔ کہاں سے آئے؟ میں ممبئی سے آئی ہوں۔ تو کیسا لگا آپ کو کشمیر میں آ کے؟ بہت اچھا لگا۔ گلمرگ کے بارے میں کچھ خاص؟ یہاں کا برف اور وادیاں، ہوائیں بہت اچھی ہیں، میں نے فلموں میں دیکھا تھا اور آج مجھے اصلی میں دیکھ کے بہت ہی اچھا لگا۔ تو گلمرگ، خاص کر کیبل کار میں آپ اس وقت بیٹھے ہو، کیسا رہا یہاں کا مینجمنٹ کے حوالے سے آپ کچھ بتائیے؟ بہت ہی اچھا ہے، سب کچھ بہت ہی اچھے سے مینیج کیا گیا ہے، بالکل۔ سر سب سے پہلے آپ اپنا نام بتائیں اور بتائیں آپ کہاں سے آئے ہو؟ میرا نام بھارگو دیس ہے، میں گجرات سے آیا ہوں۔ اچھا، تو کیسا رہا آپ کو گلمرگ کا ٹرپ؟ گلمرگ کے بارے میں آپ بتائیے سر۔ گلمرگ بہت اچھی جگہ ہے اور مجھے بہت بڑھیا لگا، ادھر کی فیسلٹیز، آدمی اور لوگوں کا بہت اچھے فرینڈلی نیچر ہے۔ کیبل کار کے ذریعے آپ قریباً 12,000 فٹ کی اونچائی پہ آئے ہو، کیبل کار کا مینجمنٹ کے بارے میں بتائیے، کیسا رول ہے ان کا اور یہاں پر کیا ٹورسٹوں کے لیے وہ سویدھا اویلیبل ہے جو ٹورسٹ کو چاہیے، خاص کر واش روم ہے، ریسٹورینٹس ہے، یا کیبل کار مینجمنٹ کی فیسلٹی آپ کو ایسی لگ رہی ہے یہاں پر؟ واش روم اور کیبل کار کی فیسلٹی بہت بڑھیا۔ ہاں، تو آپ کی کیا میسیج رہے گی باقی ٹورسٹوں کے لیے جو ابھی تک کشمیر نہیں آئے ہیں؟ ان کو ضرور آنا چاہیے اور ادھر کی
वातावरण और इन लोग का लुफ्त उठाना चाहिए। थैंक यू सो मच सर। तुम वो पुन नाव तो बेवन तो इस गुलमर्ग करीबन तुम वनकनस ये साढ़ बह शत फुट ऊंचाई पे कोंगम डोरी ये वाशरूम कामयाब थावन ये माइनस टेम्परेचरस मज आब फैसलिटी ये थावन यह बड़ कत क्या बसान तुम ये कित रूद ये कामयाब गुड वन अल्लाह ताला सुन शुक्र जेनस माहौल ये माहौल सत सारी ग मतलब मुतमिन बेस वन यहाँ अमु क्रेडिट ग गोडी सैनिक एम डी साहबस बी तुम लुकन यम लुख अत पे कान अत आबस पे कान बाकी साफ सफाई पे कान तुम लुकन सालम क्रेडिट ग तो तिंदे जरिए गुलमर्ग ये कोंगम डोरी पे वनकस यूत साफ तो शफाफ माहौल तो अथ सोन रोजगार तकान तो चाहे बसान इस वनकस एम डी केबल कार हता कि तुम सी ई ओ गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी कि तुमो कर ये कह मेहनत तेज डेवलपमेंट कर तेन सत आव ये कि फर्क चेंज आई अहन अतान सलम वनकस तुम त्रो सलम अंद पक त्रो तुम नजर तुम वो यह क्यों साफ शफाफ यह क्यों सजावान अत पे चलान तो कम ग कंटिन्यू अत पे चलान सर सबसे पहले आपका खुश आमदीद है कश्मीर क्राउन में। सर अक्सर हमारे विजिटर्स गुलमर्ग हुआ करते थे इससे पहले, लोग कहीं ना कहीं चाहे हम जीडीए के हवाले से बात करेंगे केबल कार हवाले से बात करेंगे कहीं ना कहीं तनकीद तो करते ही रहते थे, लेकिन आज पहली बार ऐसा हो रहा है करीबन एक दो साल के बाद कि आज हमारा विजिट केबल कार भी हुआ है कोंगम डोरी में भी हुआ है तो लोगों ने काफ़ी ज़्यादा तारीफें की खासकर केबल कार के मैनेजमेंट के हवाले से और कोंगम डोरी में जो टॉयलेट पॉइंट बनाया गया है इस माइनस टेम्परेचर में भी वहाँ पर वो टॉयलेट पॉइंट फंक्शनल है, पानी भी है, हर एक फैसिलिटी है, उस हवाले से लोगों ने काफ़ी ज़्यादा तारीफें की। आपसे जानना चाहेंगे कि कितनी ज़्यादा मेहनत और लगन से आपने ये काम किया और किस तरह इस माइनस टेम्परेचर में वहाँ पर आप मैनेज कर सकते हो। देखिए पहले आपका शुक्रिया, उन सब लोगों का शुक्रिया जिन्होंने यहाँ पे जो हमने काम किया है उसको रिकॉग्नाइज़ किया है। आप माने या ना माने लास्ट ईयर ये एक साल से हम बहुत मेहनत कर रहे हैं यहाँ पे, बहुत लगन से बहुत प्रोफेशनलिज्म से यहाँ पे काम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि गुलमर्ग को सुधारा जाए। गवर्नमेंट की भी इंस्ट्रक्शंस हैं हमें कि टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड किया जाए। गवर्नमेंट की एक बहुत बड़ी प्रायोरिटी अभी यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट जम्मू एंड कश्मीर आए सो दैट यहाँ का लोगों का रोज़गार जो है उसमें इजाफा हो। उसी ज़िमन में पहले गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी का चार्ज था मेरे पास, उसके बाद गवर्नमेंट ने शायद रिकॉग्नाइज किया कहीं कि काम अच्छा हो गया गुलमर्ग में, मुझे मैनेजिंग डायरेक्टर केबल कार कॉरपोरेशन का भी चार्ज दे दिया। कोशिश दोनों ज़िम्मे में चाहे वो गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी का साइड हो चाहे गंडोला का साइड हो, कोशिश हमने बहुत की है कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करने की, यहाँ की सफाई मैनेज करने की, यहाँ पे ऐसे कंट्रोल करने की मतलब ट्रैफिक कंट्रोल करने की, यहाँ के स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको कंट्रोल करने की सो दैट टूरिस्ट्स को एक बेहतरीन बैनुल अक्वामी मयार का एक सर्विस यहाँ पर मिले। आपने सही बता दिया, कोंगडोरी में हमने वॉशरूम बनाया, ये पहली बार ऐसा हुआ है गंडोला की हिस्ट्री में कि एक पब्लिक वॉशरूम वहाँ पे बनाया गया और 18 कंपार्टमेंट का वॉशरूम बनाया गया। आपने खुद भी एक्नॉलेज किया और मैं आपका शुक्रिया भी करता हूँ और उन लोगों का भी शुक्रिया करता हूँ जो वहाँ पे गए, जिन्होंने वहाँ पे रिकॉग्नाइज़ किया कि ऐसी तरक्की यहाँ पे हुई है। वहाँ के वॉशरूम्स आप देखेंगे कि एयरपोर्ट के स्टैंडर्ड से भी अच्छे बने हैं, उससे भी ज़्यादा सफाई है और हमारे इंजीनियर से हमने मशवरा करके वहाँ पे ऐसे सिस्टम्स इंट्रोड्यूस किए हैं कि वहाँ पे पानी कंटिन्यूसली गर्म भी और सर्द भी रहे। आपने जैसे अर्ज़ किया कि जो वहाँ पे सर्विसेज जो थी ओवरऑल गंडोला की वो इम्प्रूव हो गई, वहाँ पे हमने जितने काम पिछले 10 साल में सिविल वर्क्स नहीं हुए वो हमने इस साल कर लिए। उस ज़मन में जैसे मतलब मैं आपको एक और अहम जो कदम हमने उठाया वहाँ पे सिक्योरिटी सर्विसेज, हमने कहीं ना कहीं हमें शिकायत आती थी कि वहाँ पे लाइन मैनेज नहीं होता है, कहीं ना कहीं हमें शिकायत आती थी कि टूरिस्ट को गाइडेंस नहीं मिलती है, हमने प्राइवेट सिक्योरिटी को हायर किया। इस बार हमारे 12 आदमी जो है प्राइवेट सिक्योरिटी के वहाँ पर डिप्लॉयड हैं जो टूरिस्ट्स और राइडर्स की जो है गाइडेंस करते हैं।
लाइन आपने देखी होगी, इस बार लाइन नहीं होती है वहाँ पे। हमने ऑनलाइन सिस्टम जो है पहली बार वहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। हमने ऑनलाइन सिस्टम में स्लॉट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। स्लॉट सिस्टम से जब भी कोई टूरिस्ट वहाँ चला जाता है बुकिंग करने के लिए वेबसाइट पे, वहाँ उसको टाइम स्लॉट मिलता है। अपनी चॉइस का टाइम स्लॉट चूज़ करके वो वहाँ पे आ सकता है और उससे उसको बेहतरीन जो है सर्विस जो है वो वहाँ पे मिल जाती है। तो गुलमर्ग के हवाले से मैं आपको बता दूँ, गुलमर्ग में आप खुद भी देखा होगा आपने, जो 10 साल में जितनी डेवलपमेंट नहीं है वो हमने इस बार कर ली। आप यहाँ पे 3 वॉशरूम्स हुआ करते हैं, 3 या 4 वॉशरूम्स, हमने एक ही साल में 3 पब्लिक वॉशरूम्स यहाँ पे खड़ा कर लिए। हमने पार्किंग फैसिलिटी तकरीबन 100-150 गाड़ियों की यहाँ पे एक ही साल में खड़ा कर ली। देरी ना डिमांड थी पौनी वालाज की, हमें यहाँ पे पौनी शेड नहीं मिलता है, बारिश में बर्फ़ में यहाँ पे हमें ऐसे ही ठहरना पड़ता है। गुलमर्ग की हिस्ट्री में पहली बार हमने पौनी शेड यहाँ पे बनाया, आपने देखा होगा, आप उसको देख सकते हैं। साइनेजेस हमने यहाँ पे 2-3 टाइप के इंट्रोड्यूस कर लिए, जिससे टूरिस्ट को गाइडेंस हुई और जिससे गुलमर्ग का ओवरऑल एनवायरनमेंट जो है बड़ा ब्यूटीफुल हो गया। हर कोई आज पॉलीथिन का भी इस्तेमाल करता है, लेज कुरकुरे ये सब कुछ खाता है, उसके बावजूद भी गुलमर्ग हमें बहुत ज़्यादा क्लीन आज नज़र आ रही है। तो किस तरह आप ये सब कुछ मैनेज करते हो सर? देखिए, गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी का काम ही यही है कि गुलमर्ग को मैनेज करना, यहाँ के हर आस्पेक्ट को मैनेज करना। और जैसे आपने सफाई का रेफरेंस दिया, सफाई एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट कम्पोनेंट उसमें है। टूरिस्ट इस बार बहुत आ गया, मतलब रिकॉर्ड्स तोड़ दिए टूरिस्ट अरेवल्स के, मतलब जो हमारी नॉर्मल फिगर हुआ करती थी एक साल की, इस अभी तक हमें डबल से भी ज़्यादा टूरिस्ट आ गए हैं। गंडोला का रेवेन्यू हमें डबल से ज़्यादा है चल रहा है इस टाइम। तो आप सही बोल रहे हैं, जितना ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे अराइव होता है उतना चैलेंजेस हमारे लिए होता है कि गुलमर्ग को कैसे साफ रखा जाए, गुलमर्ग को कैसे क्लीन रखा जाए, गुलमर्ग में डिसिप्लिन कैसे रखा जाए, क्योंकि जितने ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं उतने ज़्यादा स्टेक होल्डर्स भी यहाँ पे जमा हो जाते हैं। तो पहले से ही हमने एक प्लान रखा हुआ था, डेवलपमेंट प्लान, मैनेजमेंट प्लान, हमने ऑफ एंड ऑन यहाँ से ऑर्डर्स भी पास किए, जिससे हमें गुलमर्ग को रेगुलेट करने में ज़्यादा आसाइश हो गई। और हमने जैसे आप सफाई के बाद ज़मीन में बोल रहे हैं कि पॉलीथीन कुरकुरे वुरकुरे वगैरह यही फेंकते हैं यहाँ पे, हमने इस बार एडिशनल लेबर हायर की। जितना हम लेबर यहाँ सफाई के लिए यूज़ करते थे उससे भी ज़्यादा हायर की हमने, गवर्नमेंट फंड्स का ऑप्टिमम यूज़ यहाँ पे किया। और जो हमारा वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट यहाँ पे चलता है उसको हमने ऑप्टिमल कैपेसिटी में उसको हमने एफिशिएंटली इस बार चलाया। तो आखिरकार क्या रहेगी आपकी मैसेज, खासकर उन लोगों के लिए जो यहाँ पर अपने रोज़गार के सिलसिले में आते हैं, उनके लिए क्या मैसेज रहेगी आपकी कि किस तरह वो इस गुलमर्ग की हसीन वादियों का ख्याल रखें? देखिए, मेरी मैसेज ये रहेगी कि जो यहाँ पे काम करते हैं गुलमर्ग उनका है। हम बाहर से यहाँ पे आए हैं, हमें गवर्नमेंट ने भेजा है, हम रोज़गार के सिलसिले में आए हैं, लेकिन ये लोग स्टेक होल्डर जो यहाँ पे काम करते हैं गुलमर्ग उनका है। मेरे से ज़्यादा उनको ज़िम्मेदारी है गुलमर्ग को बचाने की, यहाँ का माहौलियात बचाना, यहाँ की साफ़ सफाई का ख्याल रखना। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें ये होगा कि जो उनका बिहेवियर टूरिस्ट के साथ होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आजकल सोशल मीडिया भी बड़ा एक्टिव है, आजकल इंटरनेट पे वायरल भी हो जाती हैं चीज़ें, ऐसी कोई हरकत ना करें जिससे टूरिस्ट को यहाँ का गलत इंप्रेशन पड़े। माहौल का ख्याल रखें, गुलमर्ग का ख्याल रखें, डस्टबिन का यूज़ करें, साफ़ सफाई का ज़्यादा ख्याल रखें। पॉलीथीन यहाँ पे बैन किया गया है, पॉलीथीन को यहाँ ना लाएँ, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। बारिश हो या बर्फ, आंधी हो या तूफान, अब पावर बैकअप के लिए नहीं होना परेशान। हनीफ मोटर्स के पास आए हैं एलिमैक्स पावर बैकअप जनरेटर्स। खरीदने के लिए विजिट करें हनीफ मोटर्स एमए रोड श्रीनगर, या डायल करें 6006750045 या 9419011444।